Good morning students, this is KD sir from Shivam Education. We are going to continue with exercise 5.3 question number 4. I hope aap logo ne question number 3 ke sare sums 3 tak ke sare sums dekh liye honge aur practice bhi kar liya hoga. Okay, now let's move on to question number 4. Question number 4, how many terms of the AP 9725 must be taken to give a sum of 636, right? Now a is equal to 9 diya hai, d is equal to 17 minus 9, that is 8 ho gaya. Ab sn diya hua hai, so let us check sn ka formula. So sn is equal to n by 2 2a plus n minus 1 d, right? Ab sn is equal to 636, barabar n by 2 humko check karna hai. 2a is equal to, that is 2 into 9 plus n minus 1, aur d kya hoga? D hoga, that is 8. Okay, now 636 into 2 and 18 plus 8n minus 8, that is 2 6 are 12, 1 2 3 are 6 7 2 6 are 12, is equal to n, that is 8n plus 10, that is 1 2 7 2 is equal to 8n square plus 10n, right? Ab yahan pe kya 2 common nikal sakta hai, so let us take out 8n square plus 10n minus 1272 is equal to 0 लिख देते हैं. अगर common लेते हैं तो ये बन जाएगा 4n square 5n minus 636 is equal to 0, right? अब हमको factorization करना है. चलो यहाँ पे कर लेते हैं 4 into 636, that is 4 6 are 24, 2 12 14, 1 24 25. Okay, चलो 2 1s are, 2 4s are, 2 7s are, or 2 2s are, 2 6s are, 2 3s are, 2 6s are, 2 3s are, 2 1s are, 2 8s are, 2 1s are, 10, 3 5s are, 3 3 और ये है 53, 1s are 53, और 2 2s are 4, 4 2s are 8, 8 2s are 16, 16 48, अगया 53 और 48. बस आराम से करो, दैट इज 4n स्क्वायर प्लस 53, ये आपको बता देता हूँ, ये 48 और ये 3, राइट? तो ये जो हो गया, तो 53n माइनस 48n माइनस 636 इज इक्वल टू 0. तो 4 कॉमन ले लें, तो 4 कॉमन आएगा ही नहीं, दैट इज सिर्फ n कॉमन ले लेते हैं. n कॉमन लेंगे तो दिस विल बिकम 4n प्लस 53 माइनस, यहाँ पे भी इसी तरह 12 कॉमन लेंगे तो 12 4n प्लस 53 इक्वल टू 0, राइट? सो 4n प्लस 53 इक्वल टू 0 और n माइनस 12 इज इक्वल टू 0, तो n इज इक्वल टू माइनस 53 अपॉन 4, व्हिच इज नॉट पॉसिबल, व्हिच इज नॉट पॉसिबल पॉसिबल, राइट? अभी n माइनस 12 इज इक्वल टू 0, दैट n is equal to 12, right? So how many terms required to give a sum? So that is 12 terms make required to be taken to give a sum 636, right? ये आपको लिखना है. Understood? So this is our question number 4. आराम से करो, थोड़ा सा calculation है बस, और बाकी सब easy है. Okay? Now let's move to question number 5. क्वेश्चन नंबर 5, द फर्स्ट टर्म ऑफ एन एपी इज 5, राइट? तो पहले लिख लेते ए इज इक्वल टू 5, द लास्ट टर्म इज, मतलब एन इज इक्वल टू 45, ओके? और बराबर लिख देते हैं, एंड द सम इज, दैट इज एसएन इज इक्वल टू 400. अब देखो एन दिया है तो पहले एन को रखते हैं, फॉर्मूला कर रहे हैं, एन इज इक्वल टू ए प्लस एन माइनस 1, राइट? ए एन 45 ले लेते हैं, ए है 5 प्लस एन माइनस 1 डी हमको ढूंढना है, दैट इज एन माइनस 1 डी. ओके, अब यहाँ पे ये बन जाएगा 45 माइनस 5 इज इक्वल टू एन माइनस 1 डी, दैट इज 40 इज इक्वल टू, ओके? अब ये इसको यहीं रखते हैं और अब देखते हैं एस एन. नाउ एस एन इज इक्वल टू एन बाई 2 टू ए प्लस एन माइनस 1 डी, ओके? अब यहाँ पे आराम से फॉर्मूला डालिए, एस एन कितना दिया 400, एन बाई 2 ढूंढना है, फिर इसके बाद 2a क्या हो जाएगा, 2 प्लस ए, दैट इज 10 प्लस एन माइनस 1 डी का वैल्यू रखते हैं, बराबर, दैट इज 40, राइट? पुटिंग द वैल्यू ऑफ एन माइनस 40,
putting the value of n minus 1 d. Okay, now that is 400 into 2 and ye 50 ho jayega. That is 400 into 2 upon 50 is equal to n. 50 ka to ek zero ka ye zero, ye 8 ho jayega. So n is equal to 16. Barabar. Putting this value in 40 is equal to n minus 1d, that is 16 minus 1d. So 40 is equal to 15d, that is 40 upon 15 is equal to d. That is 5, 3 is a 5, 8 is a. Therefore, d is equal to 8 upon 3. Okay, this is our answer. So common difference will get or number of terms will get. तो ये आपको दोनों जगह का आंसर बता देना है. ओके, नाउ लेट्स मूव टू क्वेश्चन नंबर 6. ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर 6, राइट. ओके, तो यहां a = 17, an = 350 और d = 9 दिया. तो an = a + n - 1 d, राइट. तो an कितना है? 350 = 70 + n - 1 9. 350 का 17 माइनस कर दो, n माइनस 1 9, तो दिस विल गिव 3, राइट. और 4 में से 1 गया तो 3, और 333, दैट इज इक्वल टू अपॉन 9 इक्वल टू n माइनस 1. तो ये हो जाएगा n माइनस 1 इज इक्वल टू 9 1 जा 9, 9 3 जा 27, 9 7 जा, दैट इज 37. तो n इज इक्वल टू 37 प्लस 1, n इज इक्वल टू 38 टर्म्स, राइट. तो ये आ गया पहला आंसर, 38 टर्म्स. अब एस एन ढूंढना है, बराबर. तो एस 38 इक्वल टू 38 अपॉन 2 2a प्लस n माइनस 1 d. तो एस 38 हमको ढूंढना है, दिस 19 270 मतलब 34 प्लस n माइनस 1, दैट इज 38 मतलब 37 इंटू 9, दैट इज 19. 34 plus 9 7 is 63, 6 9 3 is 27, 33 367, that is equal to 6973. बराबर. तो ये जो है आपका आंसर रहेगा, और n भी ढूंढ लिया, और this way our sum is over. Now let's do question number 7. Question number 7. Find the sum of the first 22 terms of an AP, right? In which d is equal to 7 and 22nd term is 149. So, ये 22 149 दिया है, और d is equal to 7 दिया है, और find out the 22 terms का हम ढूंढना है. तो let's see, ये 22 is equal to ये plus 21d. Am I right? ये वाला फॉर्मूला है. अब ये 22 तो दिया है 149, तो ये हमको ढूंढना है. 21 इंटू 7 दिया हुआ है, 149 माइनस 7 टू 40, दैट इज ए. तो ये इज इक्वल टू 2, एम आई राइट. अब लेकिन 22 भी दिया है, तो आपको खाली एस 22 ढूंढना है. एस 22 इज इक्वल टू 22 अपॉन 2, 2a क्या है 2 प्लस n माइनस 1, 22 माइनस 1, d कितना है 7. ओके, चलो इट विल गिव 11, इट विल गिव 4, 21 इनटू 7, 21 मतलब 7 इज 40, राइट. सो दैट विल गिव 11 इनटू 151, दिस 11 वन से 11 1 11 फॉर द 55 56 5 760. ओके, दिस इज योर आंसर. हमको ढूंढना था S22, that is 1661. Okay, let's go to the question number 8. Question number 8, find the sum of the first 51 terms of an AP whose second and third term. तो देखो, A2 is equal to 14 और A3 is equal to 18 दिया है, बट बाकी कुछ नहीं दिया. तो ये दोनों को पहले करते हैं. A2 is equal to क्या हो जाएगा, ये plus 1D, बराबर, that is D. तो a प्लस d इज इक्वल टू 14, इक्वेशन नंबर 1. ओके, वैसे ही a3 इज इक्वल टू a प्लस 2d होगा. तो a प्लस 2d इज इक्वल टू दिया है 18, राइट. सॉल्विंग इक्वेशन 1 एंड 2, इक्वेशन 1 एंड 2 बाय एलिमिनेशन मेथड, एलिमिनेशन, राइट.
तो यू विल गेट ए प्लस डी इज इक्वल टू 14, ए प्लस 2d इज इक्वल टू 18। चलो माइनस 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 दैट विल ये दोनों कट हो जाएगा, दिस विल गिव माइनस टी इज इक्वल टू माइनस 4, तो डी इज इक्वल टू प्लस 4। अब पुटिंग दिस वैल्यू राइट, तो आएगा ए प्लस डी इज इक्वल टू 14, तो डी तो 4 है तो ए इज इक्वल टू 14 माइनस 4, तो ए इज इक्वल टू 10। देखो डी मिल गया बराबर, यार ए इज इक्वल टू 10, डी इज इक्वल टू 4, तो क्या ढूंढना है हमको, एस 51। Therefore, तो एस 51 इज इक्वल टू 51 अपॉन 2a दैट इज 10 प्लस n माइनस दैट इज 51 माइनस 1, तो डी है 4, दैट विल गिव 51 अपॉन 2, तो ऐसे ही रहेगा दैट इज 20, 54 जा दैट इज 200, दैट इज 51 अपॉन 2 इंटू 220, ये 11 बराबर। तो यहाँ अगर हम मल्टीप्लाई कर देते हैं 0 11 5 56, दिस इज अवर आंसर। तो सम ऑफ एस 51 कितना है, 5610। ओके स्टूडेंट्स, आई होप यू अंडरस्टूड, जब इस तरह का सम दिया हो तो दो टर्म्स दिए हैं तो दोनों टर्म्स का फॉर्मूला लगाइए, अपने आप आपको दो इक्वेशन मिलेगा, उस इक्वेशन को सॉल्व कीजिए। यू कैन सॉल्व बाय बोथ द मेथड, एलिमिनेशन मेथड एंड सब्स्टिट्यूशन मेथड। मैंने एलिमिनेशन मेथड से किया है, तो आप अगर आपको सब्स्टिट्यूशन पता है तो सब्स्टिट्यूशन से कीजिए, लेकिन आपको ये और डी फाइंड करना है। ओके, सो दिस इज द वे एंड देन यू हैव टू फाइंड आउट एस 51। ओके चलो लेट्स गो टू द नेक्स्ट सम, क्वेश्चन नंबर 9। इफ द सम ऑफ द फर्स्ट 7 टर्म्स ऑफ एन एपी इज 49 एंड दैट ऑफ 17 टर्म्स, तो उन्होंने दिया है एस 7 इज इक्वल टू 49 एंड एस 17 इज इक्वल टू 289। और ये दोनों को रख के हमको सब फर्स्ट ऑफ फर्स्ट एन टर्म्स ढूंढना है। लेट्स सी, एस 7 इज इक्वल टू 7 अपॉन 2 2a प्लस n माइनस मतलब 7 माइनस 1 डी राइट, दिस विल गिव एस 7 कितना है पहले तो 49 इनटू 2 अपॉन 7 इज इक्वल टू 2a प्लस 6b। ओके अब ये क्या क्वेश्चन है, 7 7 49, 7 2 14, 14 इज इक्वल टू 2a प्लस 60। इसका अगर 2 कॉमन निकालेंगे तो ये बन जाएगा a प्लस 3d इज इक्वल टू 7। ओके तो ये हमारा इक्वेशन नंबर 1 होगा। ओके अब हमको ये s17 देखना है, s17 इज इक्वल टू 17 अपॉन 2 2a, it is 2a plus 17 minus 1, 16d, right? ये 2 जो है, S17 का जो है वैल्यू डाल देते हैं, it is 289 into 2 upon 17 is equal to 2a plus 16d, okay? अच्छा 17 के टेबल से अगर हम देखो तो 17 17 जा 289, तो that is 2a plus 16d is equal to 34. तो इसको 2 कॉमन ले गए तो a plus 8d is equal to 17. Okay. Now solving equation 1 and 2. Solving equation 1 and 2. ये मिलेगा हमको a plus 3d is equal to 7. a plus 8d is equal to 17. Minus minus माइनस राइट, तो दिस विल गिव ए कट हो जाएगा, 3d और 8d जाएगा तो माइनस 5d और ये बन जाएगा माइनस 17 में तो माइनस 10, दैट इज डी इज इक्वल टू जस्ट डी इज इक्वल टू 2। ओके नाउ डी इज इक्वल टू 2 आ गया है तो फाइंड करना है ए, तो ए का वैल्यू क्या आएगा, पुटिंग दिस वैल्यू, वैल्यू ए प्लस 3d is equal to 7, that is a is equal to 7 minus 6, that is 1, ये मिल गया, अब ये भी मिल गया, ये मिल गया, d मिल गया, अब हमको क्या ढूंढना है, sn का फॉर्मूला लगाना है, sn is equal to n by 2, 2a क्या हो गया, 2 into 1, plus
एन माइनस वन डी, डी का क्या है, डी का है टू, दैट इज एन बाई टू, टू प्लस टू एन माइनस टू, दैट इज टू टू कट, दैट इज एन बाई टू इंटू टू एन, टू टू कट दैट इज एन स्क्वायर। ओके, तो दिस योर आंसर, आराम से करना आप, सब कुछ कट हो जाएगा, तो टू ए इंटू टू एन एन कट हो जाएगा, तो एन स्क्वायर इज दी आंसर। ओके, नाउ लेट्स डू दी क्वेश्चन नंबर 10। यर गिवन ए एन इज इक्वल टू 3 प्लस 4 एन, बराबर। नाउ फॉर एन इज इक्वल टू 1, दिस विल गिव ए वन इज इक्वल टू 3 प्लस 4 1, दैट इज 7। फॉर एन इज इक्वल टू 2, ए टू इज इक्वल टू 3 प्लस 8, बराबर, दैट इज 11। फॉर एन इज इक्वल टू 3, ए 3 इज इक्वल टू 3 प्लस 4 3 12, दैट इज 15, राइट। फॉर एन इज इक्वल टू 4, ए 4 इज इक्वल टू 3 प्लस 4 4 16, दैट इज 19, राइट, डॉट डॉट डॉट, राइट। नाउ दिस इज द वे वे टू फाइंड आउट ए वन ए टू। तो यार अभी देखिए, यार ए इज इक्वल टू क्या हो गया, 7, डी इज इक्वल टू 7 माइनस 11, 11 सॉरी 11 माइनस 7 दैट इज 4 हमको मिल गया। अब हमको करना क्या है, हमको फर्स्ट 15 टर्म्स का एस एन ढूंढना है। तो एस 15 इज इक्वल टू एन बाई टू, मतलब 15 अपॉन टू, 2a दैट इज 7 प्लस n माइनस 2, मतलब 15 माइनस 1 14, और d कितना है 4 पास, आराम से करो, दैट इज s 15 इज इक्वल टू 15 अपॉन 2, ये हो जाएगा 14 प्लस 56, दैट इज 15 अपॉन 2, दैट इज कितना हो जाएगा 56 60, और ये 70, ये हो जाएगा 35, दैट इज 15 5 75 745, तो 52, राइट। एन इज इक्वल टू 9 माइनस, अब यहाँ पे भी ऐसे ही करेंगे, फॉर एन इज इक्वल टू 1, तो क्या हो जाएगा, ये एन इज इक्वल टू 9 माइनस 1 क्या हो जाएगा 4, ए फॉर एन इज इक्वल टू 2, तो ये 2 इज इक्वल टू 9 माइनस 5 2 क्या हो जाएगा 10, दैट इज माइनस 1। फॉर एन इज इक्वल टू 3, दैट इज एन ए 3 इज इक्वल टू 9 माइनस 5 3 द 15, दैट इज माइनस 6, राइट। और ए 4 इज इक्वल टू, और एन इज इक्वल टू 4, तो ए 4 इज इक्वल टू 9 माइनस 5 4 द 20, दैट इज माइनस 11। ओके, नाउ यार ए वन इज इक्वल टू 4, बी वन इज ए 2 इज इक्वल टू माइनस 1, ए 3 इज इक्वल टू माइनस 6 डॉट डॉट डॉट, देयरफॉर ए इज इक्वल टू 4, राइट, और डी इज इक्वल टू माइनस 1 माइनस 4 दैट इज माइनस 5। ओके, अब हमको बस फॉर्मूला करना है एस एन का, एस 15, एस 15 इज इक्वल टू 15 अपॉन टू 2a प्लस एन माइनस 1 डी, बराबर, ये फॉर्मूला लगाना है, दैट इज इक्वल टू 15 अपॉन 2 डाल दिया। ओके, 2a क्या हो जाएगा, ये इज इक्वल टू 4 दैट इज 8, एन माइनस 1 मतलब 14, और d कितना हो जाएगा माइनस 5, राइट, दैट इज अपॉन टू इंटू माइनस 70 मतलब माइनस 62, और ये हम मल्टीप्लाई करेंगे तो 31, तो माइनस को अच्छी तरह लिखो 465। ओके, सो इस तरह करना है, जब आप लोगों को ए एन दिया होगा ना तो उसका वैल्यू डालो, इसका कोई सॉल्यूशन ही नहीं है, बाकी आप फॉर्मूला वॉर्मूला लगा के एन इज इक्वल टू 1, एन इज इक्वल टू 2, एन इज इक्वल टू 3, ऐसे 3 4 खाली डालो, सो देट आपको ए वन और ए टू खास मिल जाए, सो दैट डी फाइंड कर सके और ए लिख सके। ओके, फिर उसके बाद आपको सम करते आता है, राइट। नाउ लेट्स मूव टू क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं। इफ द सम ऑफ द फर्स्ट एन टर्म्स ऑफ एन एपी इज 4n माइनस एन स्क्वायर, तो एस एन दिया हुआ है, देखिए ये सम आराम से करना आपको, एस एन इज इक्वल टू 4n माइनस एन स्क्वायर दिया है, बराबर।
What is the first term? What is the sum of the first two terms? What is the second term? देखिए for sum of the first two terms और what is the second term? ये दोनों में difference क्या है? बराबर similarly find the third term, the tenth term and the nth term. आराम से एक एक करते हैं. Now Sn is equal to 4n minus n square. तो for n is equal to 1, जैसे last term में किया था, S1 is equal to 4 1 minus 1 का square. That is S1 क्या आएगा? 4 minus 1. 3 आ गया. यह हमारा S1 है. बराबर. Now यहां एक काम करता हूं, आपको ये डाल देता हूं, तो आपको आंसर पता चलेगा. हमको अभी करना है S2. वैसे ही तो S2 is equal to 4 2 minus 2 का square. That is 8 minus 4. That is 4. अब देखिए, this is sum of two terms. क्या है ये? Sum of two terms. Sum of first two term. बराबर है? First two term. That is 4. Right? Sorry, 4. ये लिख दीजिए. अब हमको ढूंढना है सेकंड टर्म भी ढूंढना है. तो यहां पे देखिए, सेकंड टर्म इज इक्वल टू एस टू माइनस एस वन, दैट इज 4 माइनस 3, दैट इज 1. तो ये हमारा सेकंड टर्म हुआ. बराबर. अब उसी तरह एस थ्री देखते हैं. तो एस थ्री इज इक्वल टू क्या आएगा? 4n minus n square में 4, 3, 3 का, sorry, 3 का, एक मिनट, 3 का square, that is 12 minus 9, that is 3. अब ये जो है sum of first 3 terms, बराबर, that is 3. लेकिन अगर हमको ये first two term, what is the second term भी आ गया, find the third term ढूंढना है. तो third term is equal to S3 minus S2, that is, तो ये third term मतलब A3. यहाँ पे भी देखो, second term मतलब A2 is equal to, बराबर ने, that is 1. Okay, A2 is equal to 1 है. फिर इसके बाद now A3 is equal to S3 minus 2. तो S3 क्या आया था? 3. S2 क्या आया था? 4, that is minus 1. Okay, तो third term answer आया है minus 1. अब similarly we have to find out 10th term. अब 10th term के लिए क्या करेंगे? पहले S10 find करते हैं. बराबर. S10 क्या आ जाएगा? 4 10 minus 10 square, that is minus 16. Similarly, हम लोग X9 find कर लेते हैं. बराबर. अब S9 क्या आएगा? That is 4, 9, minus 9 का square. That is 36 minus 81. कितना आएगा ये? वो आएगा. अब यहाँ पे देखिए, तो अब यहाँ S9 आ गया. तो अब 10th term मतलब ये 10 ढूंढना. ये 10 मतलब S10 minus S9, right? ये formula है. अब S10 क्या ढूंढा हमने? minus 60, और ये है minus minus 45, that is minus 60 plus 45, that is minus 15. Okay, so ये हमारा 10th term है. अब nth term मतलब An is equal to Sn minus Sn minus 1. अब Sn तो दिया हुआ है, तो हमको सिर्फ Sn minus find किया है, right? Here Sn is equal to 4n minus n square, and Sn minus 1 is equal to 4n minus 1 minus n minus 1 whole square, right? That is 4 n minus 4, यहाँ पे n square minus 2n plus 1. आराम से करना आप. That is 4 n minus 4
माइनस एन स्क्वायर प्लस टू एन माइनस वन। ओके, अब इसे सॉल्व करेंगे तो थोड़ा सा फोर एन माइनस एन स्क्वायर वही आएगा। ओके, और माइनस प्लस फोर तो सिक्स एन, और माइनस फोर ही जाएगा माइनस फाइव। अब इसे वापस हम सॉल्व करते हैं, जैसे बताया था nth टर्म, तो ए एन इज इक्वल टू एस एन माइनस वन, तो ये आएगा एस एन तो था ही फोर एन माइनस एन स्क्वायर, और ये हमको माइनस करना है, माइनस एन स्क्वायर प्लस सिक्स एन माइनस फाइव, दैट इज फोर एन माइनस एन स्क्वायर, ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस एन स्क्वायर, और ये हो जाएगा माइनस सिक्स एन, ये हो जाएगा प्लस फाइव। ओके, अब यहाँ सॉल्व हो जाएगा मेरे ख्याल से, तो दिस एन स्क्वायर कट हो गया, माइनस सिक्स एन और प्लस एन ये हो जाएगा, दैट इज फाइव माइनस टू एन। आई होप वी गॉट इट राइट। सो ए एन इज इक्वल टू फाइव माइनस टू एन, फाइंड द सम ऑफ द फर्स्ट 40 पॉजिटिव इंटीजर डिवाइडेड बाय 6 राइट, पॉजिटिव इंटीजर सो बी डिवाइडेड बाय 6 और 40 ढूंढना है। तो लेट्स सी, पहला होगा होगा यार इस क्या हो जाएगा 6 12 18 24 डॉट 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 राइट, ये हमको 40 वाला ढूंढना है। नाउ सम ऑफ द रोना है, तो सबसे पहले क्या करना है, टू आएगा 6 डी इज इक्वल टू ऑब्वियसली 6 ही आएगा, 12 माइनस 6 इक्वल टू 6। ओके, 40 एस 40 मतलब एन बाई टू, टू ए प्लस एन माइनस वन डी राइट। चलो दैट इज एन बाई टू क्या है, 40 अपॉन टू, टू ए दैट इज 6 प्लस 39 इंटू 6, चलो दिस इज 20 12 राइट, 6 54 5 6 इज 18 23 That is 20, 12 मतलब 236, 246, that is 0, 12, 1, that is 9, 2 is 4920, okay. Question number 13 है, find the sum of the first 15 multiples of 8, अब यहाँ पे multiples of 8, तो AP क्या होगा, here AP is 8 का multiple है, 8, 16, 24, 32 डॉट राइट। अब हमको एस 15 ढूंढना है, तो पहले ए इज इक्वल टू 8 है, और डी इज इक्वल टू भी आपको क्या आएगा 16 माइनस 8 दैट इज 8 राइट। तो एस 15 इज इक्वल टू एन बाई टू, टू ए प्लस एन माइनस वन डी। ओके, दैट इज 15 अपॉन टू, टू ए मतलब 2 इंटू 8 प्लस 14 इंटू 8 दैट इज 15 अपॉन 2, 16 प्लस 112 बराबर दैट इज 15 अपॉन 2, 128, 26 4 66, 960, ओके, बिटवीन 0 एंड 1। सबसे पहले यहाँ पे AP क्या होगा, या AP विल बी ऑड नंबर में अगर हम देखेंगे तो 1 से शुरू होगा, 1, 3, 5, 7, राइट, ये 50 जो है बड़ा, तो क्या हो जाएगा 49 विल बी दैट। तो अभी हमको क्या करना है, इसका एन फाइंड कर देना है बराबर है, तो ए एन इज इक्वल टू ए प्लस एन माइनस वन डी। यहाँ पे ए इज इक्वल टू क्या आएगा, यार ए इज इक्वल टू वन, डी इज इक्वल टू थ्री माइनस वन क्या हो जाएगा टू। तो 49 अगर मैं लास्ट टर्म लेता हूँ तो दिस विल गिव वन प्लस n माइनस वन टू दैट इज 48 इज इक्वल टू n माइनस वन टू दैट इज 48 अपॉन टू, 48 अपॉन टू को नीचे लेके आ जाइए
एन माइनस वन, तो टू का क्या हो जाएगा 24, तो एन माइनस वन इज इक्वल टू 24, तो एन इज इक्वल टू 25 हो जाएगा, बराबर। तो हमको ये ढूंढना है सम, तो सम देयरफॉर एस 25 क्या ढूंढना है, एस 25 इज इक्वल टू 25 अपॉन टू 2a प्लस एन माइनस वन ई, राइट, दैट इज 25 अपॉन टू 2a 2 इंटू 1 प्लस 25 का क्या हो जाएगा 24 और ये 2 हो जाएगा 25 अपॉन 2, दैट इज ये हो जाएगा 2 48 मतलब 50, इसको आप कट कर दो, दैट इज 25 आ जाएगा 625, दिस इज योर आंसर। ओके, आई होप यू गॉट इट। क्वेश्चन नंबर 14, ये वीडियो में हम लोग 14 तक रख रहे हैं सो दैट आपको ज़्यादा बर्डन ना हो जाए। नेक्स्ट वीडियो वी विल कवर द रेस्ट ऑफ द सम सो दैट अवर एक्सरसाइज गेट्स ऑफ। ओके, तो स्टूडेंट्स प्लीज प्रैक्टिस इट, हर एक सम को 3 बार कीजिए सो दैट आपका अच्छा प्रैक्टिस हो जाए। जस्ट गो ऑन। ओके, बाय, हैव अ नाइस डे।